ट्विन सिटी कोटी टंकार कप सिरप जबत होईछि भुवनेश्वर कटकर विभिन्न स्थानरू जबत ए कप सिरप जहां जनापड़ी क्राइम ब्रांच एसटीएफ एवं ड्रग्स कंट्रोलर पक्षरु रेड करा परे ए कप सिरप सबु जबत होइतिबा चित्र सामना को आसुछि। ट्विन सिटी कोटी टंकार कप सिरप जबत होईछि भुवनेश्वर कटकर विभिन्न स्थानरू ए कप सिरप को जबत करा जायछि। क्राइम ब्रांच एसटीएफ एवं ड्रग्स कंट्रोलर विभाग तरफरु मिलित भाव में ए चढ़ऊ करा जायछि। रेड करा परे पुला पुला कप सिरप जबत होइतिबा सामना को आसुछि। पाखापाखि कोटी टंकार कप सिरप जबत होइछि। देवाशीष महांती सिने रिपोर्टर जोड़ी होउछन्ती फोन लाइन। देवाशीष पुणी थरे कप सिरप जबत कोटी टंकार कप सिरप को आ जाउछि सूचना दियंतु। देखो आम बर्तमान बादामाड़ी न्यू कॉलोनी अंचल अच्छे क्राइम ब्रांच एसटीएफ टीम और ड्रग्स कंट्रोलर एक टीम चढ़ाऊ कर देखुए कैमेरा पर्सन रमाकांत आप जो विजुअल देखते पुला पुला कप सिरप जबत हो कोटी टंकार कप सिरप समुदाय जबत करा जहाँ सूचना बर्तमान रही। ड्रग्स कंट्रोलर डिपार्टमेंट गोटे टीम और क्राइम ब्रांच एसटीएफ मिलित चढ़ाऊ करता भुवनेश्वर चढ़ाऊ कर भुवनेश्वर कप सिरप जबत करा घटना जन को बर्तमान अटक रखा जहाँ क्राइम ब्रांच एसटीएफ पक्ष आमको सूचना मिली। आप देखुए कैमेरा जो रिजल्ट आप देखुं यही कप सिरप गुड़िक निशा रही एगुड़िक साधारणतः कंज्यूम से जिते डॉक्टर को प्रेस्क्राइब करते कंज्यूम डॉक्टर को प्रेस्क्राइब करते ही कंज्यूम सहित इलिगाली विभिन्न स्थान में एगुड़िक बिक्री सप्लाई जहाँ क्राइम ब्रांच पाखे सूचना रही तथ्य आधार में आज कटक चढ़ाऊ कर क्राइम ब्रांच टीम चढ़ाऊ करने समय विपुल परिमाणर कप सिरप गुड़ी को जबत करछि पेटी पेटी कप सिरप एठारू आज सप्लाई करा जाइथांता विभिन्न स्थान को सप्लाई करा जाउथवार खबर जेतेबेले पाइला एई कोरियर संस्थारू आउ अन्यत्र एगुड़ी को सप्लाई करा जिबार थिला एवं एई कोरियर संस्था रे पहुंची आज क्राइम ब्रांच टीम जबत करछि एवं जेहेतु ड्रग इन्स्पेक्टर को डका ड्रग डिपार्टमेंट टीम सामिल रही प्रकृत में यह केते मारात्मक एवं या कंज्यूम कले कौन असुविधा हुए एगुड़िक जांच करा यार चेर अनेक लंबा जहाँ जनापड़ी राज्यर अन्य स्थान में एगुड़िक बिक्री करा विभिन्न मेडिसिन स्टोर एगुड़िक बिक्री करा जहाँ जनापड़ी से दिगरे क्राइम ब्रांच टीम तदंत करुच्ची। कैमरा पर्सन रमाकांत को कहबी आउ किछि विजुअल देखेबे ये जो पेटी पेटी एठी रही एगुड़िक सबू होची सेही कप सिरप एगुड़िक पैकिंग करा जाउथला एवं आज एठारू ही शिफ्ट करा जाइथांता एवं जेतेबेले शिफ्ट करा जिबार थिला यार खबर लागिथिला क्राइम ब्रांच हाथ में क्राइम ब्रांच जेतेबेले खबर पाइथिला एवं एई बादामबाड़ी अंचल में चढ़ाऊ करा जाइथिला केवल एही स्थान नुह भुवनेश्वर एवं अन्य स्थान गुड़िक एगुड़िक सप्लाई करा जाउथवा जहाँ जनापड़ी एवं यार जे मुख्य कार्पटदार रही जी एगुड़ी को सप्लाई करते सी बर्तमान क्राइम ब्रांच जाल पचरा उचरा कर अनेक तथ्य मिलबार संभावना रही। देखुए पाखापाखि 20 ରୁ 25 पेटी रही हजार हजार कप सिरप बटल जहाँ क्राइम ब्रांच एसटीएफ एवं ड्रग्स कंट्रोल विभाग एवं तदंत वर्तमान जारी रही। बहुत बहुत धन्यवाद आपन समस्त सूचना देवाशीष।